आउ नष्ट नुहे एथर बुलडोजर एक्शन। चिकिटी मद मृत्यु पर आरंभ होईछि जोरदार एक्शन। चोरा देशी मद विरोध में जीरो टॉलरेंस। भुवनेश्वर सालिया साही आरंभ होईछि बुलडोजर एक्शन। देशी मद भाटी रे बुलिछि बुलडोजर। राजधानी छाती उपरे सिक्रेट चैम्बर रे मद प्रस्तुत होउथिबा खबर शुक्रवार प्रसारण करितला न्यूज 7। शनिवार बुलडोजर लगाई भाटी उड़ाई देइछि कमिशनरेट पुलिस। जो जो जगार इलिगाल भाटी सब लगी से भाटी गुड़ी को बुलडोजर द्वारा उड़े दिज्व। कौन सी भाटी इलिगाल भाटी रहिबो नाही ए कथार पूरापूरी आश्वासना आम राज्यवासी को दबा चाहूँ। गुरुवार कहिथिले शनिवार कामरे करी देखाइले। चिकिटी मद मृत्यु पर एक्शन मोड रे सरकार, एक्शन रे अबकारी विभाग, एक्शन रे कमिशनरेट पुलिस। देशी मद भाटी उपरे बुलडोजर एक्शन। यूपी स्टाइल रे सालिया साही रे बुलिछि बुलडोजर। मद कारबार स्थान रे बुलडोजर लगाई चढ़ाऊ करिछि कमिशनरेट पुलिस। भांगिछि सिक्रेट चैम्बर, भांगिछि अंडरग्राउंड मद चैम्बर। नष्ट होइछि विपुल देशी मद सह मद प्रस्तुत सामग्री। एक्शन आप देखिपुं सब जगह रेड करा जिते भी जिनस अच्छी सब सीज करा जो ये पोच जो र मटेरियल यूज करा आम डिस्ट्रॉय करुचु। आउ जो इलीगल मद बाटी भी चली सालिया साही रे से सब डिमोलिश करा वर्तमान। आम अंडर द लॉ जहाँ स्ट्रिक्टेस्ट एक्शन हो पार से सब आम कार्यानुष्ठान ग्रहण करूँ। ये हेउछि सही सिक्रेट चैम्बर जोठी प्रस्तुत हेउथला मद। देखंतु केमिति एठी तयारी हेउथला देशी मद। जो माने देशी मद पिउछंती से माने थरे ए दृश्य को देखिबा निहाती दरकार। मद नुहे तो पूरा जेमिति विष। पोचरे पोको सालुबल, केउठी मला असरपात, केउठी मला बेंग झिटिपिटी पड़िछंती पोचरे। ए सबु हांडीरु नगाड़ी रांधी देउछि भाटी मालिक। केवल एतिकी नुहे एहाकू अधिक निशायुक्त करने मिसा जाउछि केमिकाल। देखंतु एही कला डबा गुडी को एही सबु केमिकाल लागुथला मद प्रस्तुत रे। ट्राई ईस्ट ये हूँ गोटे रासायनिक पदार्थ 1/2 किलो ओजन एथिरे व्यवहार कराउछि। यार परिमाण अच्छी एमाने जो माने मद रांधुचंती तार परिमाण संपर्क में से माने जानिछंती कि मुझे देखौछि एठी जो मदर पोचरु पाइप लाइक पाइप सह ये पाइप पड़ो आसिकी ए जो रही आपणकर डब्बा रही से डब्बारे पड़ुछि। डब्बारे पड़िया पर एठी जो मदटा रंधा होछि ए डब्बारे आसी लागुछि। डब्बारे लागिया पर ए डब्बारु छणा होइकी जाउछि लोक माने खाउछंती। लोक माने को जिंस पिउछंती आपन मु आउ थरे देखौछि। देखंतु एठी गोटे जो असरपा पोक पड़िछि। असरपा पोक को मध्ये एकु छाणीकी लोक माने पिउछंती। सिक्रेट चैम्बर रे मद नहीं गतकाली प्रथमे खबर प्रसारण करितला न्यूज 7। घर कांथ खुली केमिति सिक्रेट चैम्बर करा जायछि ताहा मध्य देखाइतला। एहा परे एक्शन को आसिला पुलिस। आगु को आसीथिले अबकारी मंत्री। बुलडोजर बुलिबो बोली कहितले मंत्री। आज दिन 11 तारिख डीसीपी को नेतृत्व रे आरंभ होइतला बुलडोजर एक्शन। घर भंगा जिबा सह 50,000 लिटर रु अधिक रंधा मद को नष्ट कर दैछि। घटनास्थल जबत होइछि धनुतीर एवं खंडा। लोक रोजगार करेंगे, झील बहु मद पीकी बाड़ा पिटा करेंगे, नदेले सोदामना करके बाड़ा पिटा करेंगे। तापर अन्य लोक भी सोदामना कर मदटा जब गवर्नमेंट पूरा बंद करदेव ताले लोक आराम चलिए। आनंदपुर रे भी लुचा छपारे चलिथिबा देशी मद भाटी को खोजी खोजी भांगुची पुलिस। 24 घंटा भितर 500 लिटर देशी मद, 19,000 लिटर बहुल पोच सह मदरंधा सामग्री नष्ट कलानी। माठिया नांडी एवं पुराना घाटी अंचल रे चढ़ाऊ करी 2टी भाटी भांगी। घसीपुरा थाना रुगुडिया रे चढ़ाऊ करी 200 लिटर मद सह 12,000 लिटर पोच नष्ट करिछि पुलिस। आज बड़ी भोर रु ये घसीपुरा थाना एरिया रुगुड़ी साही से एरिया रे गोटे इलीगली भाटी चली आम चढ़ऊ करी घसीपुरा पुलिस स्पेशल स्क्वाड फोर्स ये सब आम जा चढ़ऊ करूँ।
प्राय 200 लिटर देशी मद जबत होती 12,000 लिटर महुआ पच डिस्ट्रक्शन होती। बरगढ़ भी एक्शन को आसी अबकारी विभाग भटली ब्लॉक कुड़ापड़ारे देशी मद रंधा बेले अबकारी स्क्वाड चढ़ाऊ कर जड़े नाबालक एवं तांको माँ को अटक रखा घटनास्थल रंधा मद सह मद प्रस्तुत सामग्री जबत होती। पाइलु विश्वस्त सूत्रु खबर पाइक आसीलु ये आ रंधा जगार भी आम जाइलु से चूल्हा चली और डिस्टिलेशन भी चली फासो फासो सबू देखिलु से डिस्ट्रक्शन भी है से जगार टीनेज पिलाटा थिला से निजर स्टेटमेंट रे कहूँ कि मो माँ सांगे आम रंधा रंधी करूँ कहीकि एबे इन्वेस्टिगेशन चली। बरगढ़ व्यामकेशकर आनंदपुर श्रीकुमार मिश्र भुवनेश्वर कैमरा पर्सन प्रभास सुनील नायक और नीरज पट्टनायक रिपोर्ट न्यूज 7।